टेम्परेचर केटल के अंदर क्या होगा 100 से 102.5 फारेनहाइट होगा, बुफेलो के अंदर 99 से 101 फारेनहाइट होगा, हॉर्स के अंदर क्या है 99 से 100 होगा, और गोट और सिप दोनों के अंदर क्या होता है 102 से 103 फारेनहाइट होता है। पिग के अंदर 100 से 102 फारेनहाइट हो गया, डॉग के अंदर क्या हो गया 100 से 100.5 से क्या हो गया 102 हो गया फारेनहाइट। उसके बाद कैमल के अंदर क्या है 99.5 से 100 हो गया। कैमल के अंदर क्या है सुबह आप टेम्परेचर लोगे तो कम आएगा और उसे खेत में जोतने के बाद होगा तो टेम्परेचर हाई आएगा। फाउल के अंदर 105 से 107.6 फारेनहाइट हो गया। एलिफेंट के अंदर 97.5 से 98 फारेनहाइट हो गया, और मैन के अंदर क्या हो गया 96 से 97 फारेनहाइट हो गया।